फ्रेंड्स हमारे पास ये है XUV। इसमें दिक्कत है स्टार्टिंग के, स्टार्ट नहीं हो रही है, नई गाड़ी है ये। फिर आप चेक करिए अंदर का इधर कंडीशनर। ऐसे चलाते हैं इसको, क्लच दबाते हैं, प्रेस बटन, ये ऐसे करिए टुक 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 टुक। नई गाड़ी है ये, इसको देखते हैं क्या दिक्कत है क्या नहीं इस गाड़ी में। हमें बैटरी के अंदर ही फॉल्ट मिला, बैटरी के अंदर ही बैटरी चेंज करनी पड़ेगी इसकी। अब इसकी बैटरी चेक करेंगे हम खोल के। अच्छा अभी तो मेरी दिखाओ, ये मैकेनिक साहब हैं हमारे, मैकेनिक भी। अब चेक करें इसको बैटरी को, उसको देखो ऐसे खोलेंगे इसको, यहाँ से ऐसे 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 करेंगे।